हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं कि आप लोग ठीक होंगे। आज हमारे पास ये गाड़ी आई है, इसमें ये वाला हॉर्न लगाना है। अगर आप एक मैकेनिक हैं तो फुल वीडियो देखकर ही जाएं। आपको वायरिंग में स्टेप बाय स्टेप सिखाया जाएगा। अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। ये सारे के सारे वायर कट गए थे, इसलिए हमने इसमें टेपिंग किया है। फ्यूज का वायर चूहे ने काट डाला था। पहले से इसमें हॉर्न लगा हुआ था, देखिए ये हॉर्न लगा हुआ था। ये दिख रहा है हरा वाला, अरे मैं जोड़ा है। ये ब्लैक है, ब्लैक सही था। फ्यूज अलग से लगाया है। पीला वाला वायर वही है, बस 2-3 जगह से वायर कट गया था, इसलिए जोड़ के टेपिंग कर दिया है हमने। सबसे पहले ये पैनल खोल लेना है। यहाँ पे एक वायर जोड़ना है। देखो, ये वायर इसमें जोड़ना है। दिखाते हैं, जिसमें फ्यूज लगा हुआ है इस वायर में मेन सप्लाई देनी है, और उसके बाद ये वाला उठा के इसमें कर देना है। एक ये हो गया। जो हमारा हॉर्न से आया हुआ है, ब्लैक कलर का वायर आया है जो दबाने पर काम करता है। उसके बाद इसे कहीं पे बॉडी अर्थ दे देना है। मैं इसको यहाँ दे रहा हूँ। अब ये जो 2 वायर दिख रहे हैं इसको इसमें लगा देना है, और एक इसमें लगा देना है, और 2 इधर है, ये इस वाले हॉर्न में लगा देना है। आवाज कर रहा है, अभी ये स्लो आवाज कर रहा है, यानी कि ये हमारा ये जो वायर है ये जाएगा इसमें और ये आएगा इसमें। उल्टा हो गया है, इधर से उधर हो गया है, इसको चेंज करेंगे। ये पलट दिया हमने, इधर का उधर वायर कर देना है। अगर स्लो बज रहा है तो पलटने में तो कोई बात नहीं। अब देखिए, माइक पास में करते हैं और सुनाते हैं। वायरिंग ध्यान से समझ लीजिए। दिखाओ, वायरिंग दिखाओ। ये वायर आया है यहाँ से, प्लस वाले में लगाना है, और इसको सीधा दे देना है फ्यूज में। जहाँ फ्यूज लगा हुआ है वहाँ पे देना है। और उसके बाद एक वायर जो सबसे लास्ट में हरा वाला है, इसको उठा के यहाँ दे देना है। जहाँ से वायर आ रहा है, हमारा हॉर्न बटन का जो वायर आ रहा है ब्लैक कलर का, उसमें देना है। उसके बाद ये वाला ब्लैक वायर है, आर्थिंग में देना है। उसके बाद इन दोनों को इधर उधर लगा के देख लो, जिधर बाजे उधर ही बजा लो। अब यहाँ पे आता है, कई भाई हमारे चलाना चाहते हैं जो जब चाहें तो ये बजा लें और जब चाहें तो ये वाला बजा लें, तो ऐसा भी हो सकता है। आइए दिखाते हैं कैसे। एक 3 वायर का बटन लेना है। हॉर्न के मुट्ठे में जो अर्थ वाला वायर होता है उसको इस हॉर्न से निकाल दिया है और डायरेक्ट हमने ये जोड़ दिया है। उसके बाद लगाना है, एक को लगाना है यहाँ पे, और दूसरा लगाना है यहाँ पे हॉर्न में। अब देखिए, ये जो 3 फेस का बटन था
यहाँ पे लगा हुआ है, अभी बज रहा है ऐसे, आवाज़ आ रही होगी। उसके बाद हम बटन दूसरे मोड में कर देते हैं। अब देखिए, आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा वायरिंग कैसे करना है। स्टेप बाय स्टेप आप लोग अगर समझ गए होंगे वायरिंग कैसे करना है, दोनों हॉर्न बजाना है तो कैसे बजेगा, सिंगल बजाना है तो कैसे बजेगा। अगर आप लोगों को समझ में आ गया होगा तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए और सपोर्ट कीजिए। चलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।